पर जो डोर की फ्रेम हमने फिक्स की हुई है वो हमारे कॉलम की फेस से मैच करती है। तो यहाँ पर आप देखिए दूसरी तरफ ये वॉल है और वहाँ पर जो मेसन होगा उसने बहुत ही बड़ी गलती कर दी है, इस वॉल की फेस नहीं रखी है, जिसके कारण डोर की फ्रेम बेंड हो जाएगी और लेवल में नहीं रहेगी। दूसरी तरफ भी उसने वैसा ही किया हुआ है और यहाँ पर हमारे कॉलम की फेस आई है और वहाँ पर जो ऑब्जेक्ट हमें दिखाई दे रहा है वॉल का